ਆਪਣੀ ਬਣਾਉਣਾ ਗੱਲ ਜੱਟ ਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਠਾਣ ਲਈਏ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਬੀਕੀਏ ਪਾਉਂਦੀਏ ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰੇਗੀ ਹਾਂ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਬੀਕੀਏ ਪਾਉਂਦੀਏ ਕੋਈ ਕਤਲ ਕਰੇਗੀ ਹੋ ਯਾਰ ਤੇਰਾ VIP ਜੱਟ ਦੀ ਚੜਾਈ ਪੂਰੀ ਆ सोच के विगाड़ी साडे नाल सानू मुड़ के आउण दी आदत नहीं जिंदा जिंदा जट कली तू जानदी माड़ा किना मैं तेरे शहर नू पता बोले मले दे जान बने माता नू मैं ता पता मैं भी जाना मुंडे चले आ माता कहना ना पुत उधर बहुत पहाड़ आ पिंगे टेडे मोड़ आ इनू नहीं मैं ओले पल्ले कख नहीं ओ गल्ला जो गया बस फोकियां ही छड्डण कड़ूसा वलिए गाड़ी गाड़ी लग देखी किवें नठदे देखी तू चकाया जदों पूछा वलिए कुड़िए तेन बात नहीं मिलती पैदल जाएगी थक नहीं चुप करके चढ़ जा मित्रा ना चले सरक ली चुप करके चढ़ जा बड़े ड्राइवर पैरे सुनते सारी दुनिया कहती होगा महंगा दसवां सतगुर वाजा वाला जिसने साजे पंथ निराला गऊ गरीब दा जो रखवाला बेटा शीस तारदा साजे पंथ नियारा वाजा वाले ने मेरी बारी my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. लख जिंदगी जीवनी पूरी ऐशना कदे रखिया ना मोए ना सांभ हाय रखूं जो बंदूक आ पहली ओए बिना गल्लों जट्टा नू ना आख दे बैली ओए बिना गल्लों जट्टा नू ना आख दे बैली ओए बिना गल्लों जट्टा नू ना आख दे बैली ਜਦੋਂ ਕਦੇ ਸਾਲੇ ਤੋਂ ਕੁਝ ਲਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰਾਇਆ ਕਾਦੀ ਦੀ ਜੀ ਕਰਨੀ ਆ ਦੱਸੋ ਨੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮੂੰਹ ਨਾਲ